तो दोस्तों आप देख सकते हो पकौड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसे हमें कढ़ाई से बाहर कर लेना है। इसको हम टिश्यू पेपर पे रखेंगे, जैसे कि जो भी एक्स्ट्रा तेल हो वो सब बाहर हो जाएगा। तो दोस्तों सारे पकौड़े बनके हमारे तैयार हो गए हैं। यहाँ पे मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ ये कितना कड़क है। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा ये बना है। तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।